डॉक्टर साहब इनका खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। यार पप्पा तू का करा था? कम से कम दवाइया तो सही से करावे दियो। आगे पप्पा। अरे वहाँ का अरे यार मेरे पिछड़ा कहाँ से आई? अरे तुम यहाँ आओ, यहाँ आओ। कसिया नहीं से कोई पाई का। अरे तो कम से कम है तो शांत रहा करो। आया है यार यार। अरे अल्लाह दूसरे कौन सा खांसी है भाई? इनका खुजली खांसी है। इधर आओ, इधर आओ, बाहर निकलो। उधर से निकलो। अरे का बताई बप्पा यार। आओ आओ आओ। का बताई यार, ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना, खांसी हो ना, एकदम से चुपान रहा। अरे यार, इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे पापा उतरो यार। ओहो, अरे ऊपर आ, कहाँ चले गए हो यार? दिन से बहुरान हो तू। खसिया हुए रे। खसिया नहीं, चलो ऊपर चलो, ऊपर चलो, चलो ऊपर। चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ। जा अंदर घुस लो। हाँ लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ। बड़ी हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार, अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? उनका पीछे का पड़ा हो। अरे यार, ये कहाँ से आई गई खसिया यार? हमने आवत है। अरे भाई, मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। आपको बैठो, आपको बैठो। एकदम से यार तुम यार का बहुरान में एकदम से। अस्पताल में आई खुदा की खांसी बना लीजिए, एकदम दिमाग खराब करके रखो। ये आफत है पूरा यार, ये पूरा आफत का पुड़िया है। डॉक्टर साहब बाहर निकालो, हम आने दो। माफ कह के बहनी। बाहर निकालो। लेटो लेटो। लेटो यार तुम यार। ये यार, डॉक्टर साहब पकड़ को कि ना पकड़ को, एकदम पागल। अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान करो। खसिया परेशान की है। अरे तो तुम डॉक्टर बन जाओगे। यार कौन है? पता नहीं। आओ, छोड़ो छोड़ो छोड़ो। कहाँ गए बप्पा? अरे यार, उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। नीचे चलो, नीचे चलो डॉक्टर साहब। कहाँ है? अरे वो कार पे है यार। अरे बप्पा तू तो बहुरान है यार, नहीं ले ले भाई भाई उड़ा था। तुमको मेरा हॉस्पिटल बर्बाद। अरे यार कहाँ गए बप्पा? अरे यार वहाँ है, कहाँ करा? अरे यार बप्पा उतारो यार, तू इन्हें लेके कहाँ कहाँ भाग जा।